बता दे, ये है पॉपकॉर्न। ये नींबू है। नहीं, ये पॉपकॉर्न ही है। पॉपकॉर्न का पेड़ ये रहा। ये पॉपकॉर्न का, ये देखो ये पॉपकॉर्न का पेड़ है। जब पॉपकॉर्न पक जाता है तो ये बिल्कुल येलो कलर का पेड़ हो जाता है और इसको ऐसे यहाँ पे लाके लगा देते हैं। और आप यहाँ देख सकते हैं कि ये पॉपकॉर्न का आपको भुट्टा दिख रहा है। जब आप इसको खोलेंगे, तोड़ेंगे, तो आपको इसमें पॉपकॉर्न दिख जाएगा। अभी मैं आपको तोड़ के दिखाता हूँ एक पॉपकॉर्न। ये देखिए, अभी ये खेत पे से इस बोझे से मैंने पॉपकॉर्न को तोड़ा है। जब आप इसको खोलेंगे तो आपको इसमें पूरा पॉपकॉर्न दिखेगा। यही बीज आपको पॉपकॉर्न बना के 60-70 रुपए में बेचा जाता है। मॉल में, बाज़ार में और बसों में, ट्रेनों में यही पॉपकॉर्न आपको बेचा जाता है। लेकिन अगर आप इसको डायरेक्ट किसान से ख़रीदते हैं तो इसकी कीमत 5 रुपये से ज़्यादा नहीं है और किसान इसकी कीमत सिर्फ 1 या 2 रुपये ही उसको मिलता है। इसलिए हमारा आपसे अनुरोध है कि आप डायरेक्ट किसानों से अगर चीज़ों को ख़रीदें तो आपको भी फ़ायदा होगा और किसान को भी फ़ायदा होगा। तो ये आपको हमने पॉपकॉर्न का पेड़ इस वीडियो के थ्रू दिखाने की कोशिश की, कैसे पॉपकॉर्न आता है, कैसे उसका पेड़ होता है, कैसे चीज़ों को इकट्ठा किया जाता है और फिर उसमें से ऐसे पॉपकॉर्न निकाल के उसको या तो आटे के रूप में कन्वर्ट किया जाता है या खाने के काम में प्रयोग किया जाता है। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम आपको और भी ऐसे कई नॉलेज देते रहेंगे। धन्यवाद।